आखिर इस चिड़िया की क्या मजबूरी होती है जो इसे एक पेड़ के अंदर कैद होना पड़ता है और इसकी सिर्फ एक आंख ही दिखाई देती है। क्या इसे किसी जुर्म की सजा मिली है? ऐसा नहीं है। दरअसल इस बर्ड की प्रजाति को हॉर्नबिल कहते हैं। जब ये पति पत्नी अंडे देने की सही जगह ढूंढ रहे होते हैं तो फीमेल हॉर्नबिल किसी खोखले छेद वाले पेड़ में जाकर बैठ जाती है और अपने पति से गीली मिट्टी को मंगाकर पेड़ के छेद को और ज्यादा छोटा कर देती है ताकि उसके अंडे बिल्कुल सेफ रहें और 4 से 5 महीने तक उसी छेद में बंद रहती है। और इस दौरान मेल हॉर्नबिल रोज खाना लाकर अपनी पत्नी और बच्चों को इसी छेद से खिलाता है और जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो माँ बच्चे छेद की मिट्टी तोड़कर बाहर आ जाते हैं और पूरी फैमिली हवा में फुर हो जाती है। वैसे आपको ये माता पिता